मेरा कीमा है, आ मेरा चूल्हा है, आ मेरा मैरी। अगर मुझे बंदा ये कहता है कि भाई मेरे चैनल का लिंक लगा दें या कर दें तो भाई मुझे उस पर भी कोई एतराज़ नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है जी तमाम दोस्त खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। तो चलिए जी शुरू करते हैं आज का व्लॉग। आज है जी जुम्मतुल मुबारक और मैं अभी अभी सो के उठा हूँ। फजर पढ़ने के बाद मैं फिर आगे सो गया था। बाहर धुंध ओए होए एंड लेवल की थी। कल मेरे साथ ये हुआ है कि मैं कल सुबह निकला हूँ 7 बजे ड्यूटी पे जाने के लिए, और मैं यहाँ से अपने शहर के जो बाईपास है वहाँ से मैं बैठा हूँ बस पे। और मेरा जो है लाहौर जाते तक जो मैंने गिने हैं एक्सीडेंट, वो तकरीबन तकरीबन कोई 12 एक्सीडेंट थे जो कि मुझे गाड़ी में बैठे बैठे नज़र आए। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और अल्लाह ताला जो उसमें ज़ख्मी हुए उनको भी सेहत तंदरुस्ती अता फ़रमाए। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जिनकी मजबूरी है ट्रैवल करना मेरी तरह, तो अल्लाह ताला उन सब की हिफाजत फ़रमाए। अपना भी आप ख्याल रखें। इतनी धुंध है कि बस कुछ ना पूछें। हमारी तरफ ये मामला थे पत्तों की के अंदर ये जो दरवाज़ा है, इससे लेके बाहर वाला जो गेट है वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा था। अभी बाहर निकलते हैं तो अब दोबारा देखते हैं, क्योंकि इस टाइम टाइम हो रहा है 8:30 का। तो जाके बाहर देखते हैं कि धुंध कम हुई है या नहीं। अगर तो धुंध कम हो जाती है तो फिर हमें जल्दी से तैयार होके जाना पड़ेगा अहमद के पास। अहमद वहाँ पे क्यों है, बल्कि पूरी फैमिली जो है वो यहाँ पे नहीं है, तो वो भी इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको बताऊँगा। ये जो ऊपर से ऐसे करते हैं ना, ये है सर्दी की निशानी, क्योंकि सर्दी लगी हुई है, ज़ुकाम हुआ पड़ा है, इसलिए ये करना पड़ता है। तो चलिए जी बाहर चल के देखते हैं कि बाहर सर्दी के क्या मामलात हैं। यार ये बड़ा मसला है। दरवाज़ा खोलें। वाह, मुझे लग रहा है कि मामला बेहतर है। ओए लाइट बंद नहीं की। नहीं जी माशाल्लाह मौसम कुछ कुछ बेहतर हो गया है। ये रात को बाहर ही खड़ी थी और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा धुंध पड़ी हुई थी, ओस पड़ी हुई थी, लेकिन खुशक हो गई है। नहीं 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 नहीं, नहीं बेहतर है, बहुत बेहतर है। रात की निस्बत बहुत बेहतर है, क्योंकि ये सारी चीज़ें नज़र नहीं आ रही थी। ये सारा निज़ाम जो है ना दरम बरम हुआ पड़ा है। और ये जो प्लस्तर था ये मैंने इसी एक आध महीना पहले करवाया, महीना भी नहीं हुआ अभी। इस वजह से भी हमारे घर के अंदर सर्दी बहुत ज़्यादा है, तो ये भी थोड़ा सा होता मामला। लेकिन आज अल्लाह का शुक्र है ठंड कम है, वरना कल ये काम था। मैं जब घर पे होता हूँ तो मैं अक्सर जो है वो हाफ बाजू शर्ट पहनता हूँ। पता नहीं वो आदत बनी हुई है, सर्दी गर्मी वो कमीज़ उतार के सोने वाली, तो इसलिए ये मैंने पहनी। ठंड मुझे बिल्कुल लग रही है, लेकिन अभी ये है कि हमारे यहाँ जो लाइट है वो बहुत ज़्यादा जा रही। इस वजह से मैं अपना जो फ़ोन है ना, ये वाला जिससे मैं व्लॉग शूट करता हूँ, इसको मैं चार्ज नहीं कर पाया अभी। ये चार्जर और इसको चार्जिंग पे लगा देते हैं और उसके बाद थोड़े छोटे मोटे जो काम है, नहाना ये वो करना कराना, वो सारा करके फिर निकलते हैं। माशाल्लाह जी धूप निकल आई है बहुत प्यारी। आज काफ़ी दिनों के बाद मौसम जो है वो साफ़ हुआ है, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, तो अभी मैं आपके साथ एक चीज़ शेयर करूंगा। जैसा कि आपको पता है मैं अपनी हर वीडियोस के अंदर आपको कोई ना कोई जो है वो मोटिवेशन देता हूं, तो आज भी मैं आपको यूट्यूब से ही रिलेटेड एक मोटिवेशन दूंगा। वो ये कि आपको भी काम शुरू करना चाहिए। देखें, अगर आप लोग काम शुरू करेंगे मेरा उसमें नुकसान नहीं है, ना तो आपने मुझे मिलने वाला डॉलर खुद ले लेने, लेकिन आप मुझे दुआएं ज़रूर देंगे, मुझे दुआएं मिल जाएंगी और मेरे लिए वही काफ़ी होंगी। आप सबको मोटिवेट करने का मकसद ये होता है कि आप लोग भी फ़ायदा उठाएं। मुझे भी एक बंदे ने मोटिवेट किया था, मैं आज भी उस बंदे का एहसानमंद हूँ। बेशक जो भी मामला हों, वैसे तो मेरे कुलीग भी थे और उनको भी पता है कि कुलीग के दौरान काफ़ी चीज़ें जो होती हैं ना वो आपके ऊपर नीचे होती रहती हैं। लेकिन गला थोड़ा ख़राब है। मैं आज भी हाफिज़ साहब, मौलाना हाफिज़ मोहम्मद वक़ार फ्राम लाहौर, मैं उनका
दिल से शुक्रगुज़ार हूँ उनका। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे मोटिवेट किया था। जब एक टाइम था मेरे ऊपर बड़ा मुश्किल टाइम था, तो हम लोग बैठे होते थे दोनों, यही कोई सर्दियों के दिन होते थे, तो वो ना मुझे प्यार से कहता था सूफ़ी साहब। तो मुझे कहता था सूफ़ी साहब यार तू कर सकना है भरावा, तू कम कर। अच्छा मैं उसको कहता कि हाफ़ साहब तुसी क्यों नहीं करते? तो कहता नहीं यार मुशारत तू कर, मैनू पता तू कर लेगा। यहाँ तक कि उस बंदे ने मुझे ना, कुछ यूट्यूबर थे ज़ैनुल आबिदीन, उनकी वीडियोस दिखानी और मुझे पुश करना है, ये नहीं कि बस कह दिया और छोड़ दिया। पता नहीं उस बंदे को मेरे अंदर क्या चीज़ नज़र आती थी क्या नहीं, लेकिन उस बंदे ने मुझे बहुत मोटिवेट किया, मुझे दिखाना कि बिशारत ए वेख इन्ने पैसे कमा रहे ने, इंज कर रहे ने, मेहनत कर रहे ने, की कर रहे ने, सिर्फ व्लॉग बना रहे हैं, तू भी बना। तो फिर मैंने ना उस बंदे के कहने पे चैनल स्टार्ट किया, एक चैनल स्टार्ट किया, वो कुछ टाइम बाद जो है वो चल गया, लेकिन वो पता नहीं हैक हो गया क्या हो गया, मुझे आज तक उसका पता नहीं चला। मेरे ख्याल में वो हैक ही हुआ था, क्योंकि उस टाइम हैकर के काफ़ी अटैक आ रहे थे। फिर मेरा जो चेहरा था वो यूट्यूब से गायब हो गया। उसके बाद फिर दोबारा जो है मैंने चैनल स्टार्ट किया गाड़ियों से रिलेटेड, लेकिन उस बंदे ने फिर मुझे मोटिवेट किया कि यार कोई ऐसा कंटेंट पकड़ो जो ट्रेंडिंग में हो, जिसके ऊपर व्यूज़ भी आते हों। तो फिर मैंने जो है इसको व्लॉगिंग के अंदर कन्वर्ट किया। ये सारी बात बताने का मकसद ये है कि हम लोग कोई माँ के पेट से नहीं सीख के आते। कोई ना कोई बंदा आपके साथ मुखलिस आपके साथ अटैच होता है, तो उस वजह से अल्लाह ताला आपको भी नवाजता है और उनको भी। हाफ़िज़ साहब अल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा खुशियाँ दे। अच्छा अभी बात करते हैं जी मेरी मोस्ट व्यूवर्ड वीडियो की, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये है मेरे पास मेरा YT स्टूडियो। अच्छा जी अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जो पहली वीडियो वायरल हुई थी उस पर 63,000 व्यूज़ थे, फिर 20,000, फिर 13,000, फिर 12,000, ठीक है 11,000, इस तरह 6,000, 7,000। तो ये मेरे वो व्यूज़ थे, तो ये आप देख सकते हैं। तो ये व्यूज़ देख के ना खुशी होती है। मैंने भी ज़ीरो से स्टार्ट किया था। जब मैंने चैनल स्टार्ट किया था तो मुझे व्यूज़ बिल्कुल नहीं आते थे, 5-5 6-6 दिन मेरा व्यूज़ नहीं आता था। लेकिन मैंने जो चीज़ें सीखी थी वो ये थी कि यार आपने ना किसी का मोबाइल पकड़ के चैनल सब्सक्राइब नहीं करवाना, किसी का मोबाइल पकड़ के अपनी वीडियोज़ नहीं देखनी। जो होगा वो अल्लाह की तरफ से आएगा, आपकी वीडियोज़ जो है वो वायरल होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह उसका आज मुझे जो फ़ायदा हुआ है उसका मैं सारा ही क्रेडिट जो है वो मैं हाफ़िज़ बकार साहब को देता हूँ। हाफ़िज़ साहब इतनी तारीफ़ काफ़ी है और ये मैंने दिल से की है। तो ये सारी चीज़ें बताने का आपको मकसद ये है कि आप लोग भी शुरू करें। हर बंदा ज़ीरो से शुरू करता है। अपने अंदर जो वो एक कंफर्ट ज़ोन है जो आपकी, उससे बाहर निकलें कि पता नहीं क्या हो जाएगा। मुझे भी होता था कि यार लोग देख रहे हैं, वीडियो बना रहा है, क्या कर रहा है, अभी भी होता है, काफ़ी होता है, लेकिन मैं उसको इग्नोर करता हूँ। तो उसका अजर अल्लाह ताला ये दे रहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपना घर जो है वो मैं अच्छा चला रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे किसी की वो नहीं है कि मैं तंग हूँ या ये हूँ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बहुत नवाज़ा और आगे भी अल्लाह ताला दे रहा है। ये जो पीछे आप कपड़े देख रहे हैं ना, इसको आपने इग्नोर करना है। ये वो सारा नेचुरल है, जो घर के अंदर पड़ा होता है इसी तरह ही है। मैं इसको नहीं करता कि जनाब वो सेट कर दूँ, ये कर दूँ, वो कर दूँ, उसके बाद फिर मैं वीडियो बनाऊँ। ये चीज़ें हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हैं, ठीक है, ये साथ ही चलनी है। एक टाइम था मेरा ये वाला सारा घर जो है ना, शायद आपने पहले व्लॉग्स में देखा ही है, सारा घर ऐसे ही था, सिर्फ सीमेंट की चिनाई हुई थी और प्लस्तर वगैरह नहीं था। ये फर्श था, ये यहाँ पे छोटा गेट लगा हुआ था जहाँ पे बाइक खड़ी है, तो वो नीचे एक रैंप बना हुआ था। तो ये सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप होती हैं। हम लोग वो लोग हैं जिन्होंने कच्चे घरों में भी हम लोग रहे हैं। उसके बाद फिर वो एक उस टाइम का जो बड़ा ही महंगी जो छत होती थी वो ये होती थी कि जो फटियाँ होती थी वो और बाले होते थे, तो वो वाली छतों में भी हम लोग रहे हैं। हम लोग उस टाइम पे भी रहे हैं जब सिर्फ कमरे होते थे, आगे बरामदे नहीं होते थे। तो ये वहाँ से उठ के आहिस्ता आहिस्ता मेहनत की, अल्लाह ताला ने अजर दिया, वालिदैन की दुआएँ थी साथ। मेरे तो खैर वालिदैन, मेरी वालदा बचपन में फ़ौत हो गई थी। वालिद साहब थे, अल्लाह ताला उनको भी जन्नतुल फ़िरदौस में अल्लाह जगह दे, मेरी वालदा को भी जन्नत में जगह दे। तो फिर भी मेहनत की, सारा कुछ किया, तो अल्लाह का शुक्र है आज कुछ हमारे जो बड़े थे वो छोड़ गए हैं, कुछ हम लोगों ने मेहनत की, तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तक सारे मामलात हो गए हैं। तो ये उन लोगों के लिए जो इस चीज़ पे तनकीद करते हैं, यार ये क्या, वो क्या, ये क्या। मैंने यहाँ पे भी आपको दिखाया था, एक टाइम था ये कोई सीलिंग नहीं थी, यहाँ पे सारा जो मामला था वो इसी तरह था, ठीक है। तो ये दरवाज़ा हमारा वो पहले ही लगा हुआ है। तो ये सारी चीज़ें बाद में मैंने की। अब अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला ने हर एक सहूलत से नवाजा हुआ है। आगे भी इंशाल्लाह ये चीज़ें जो हैं वो वक्त के साथ साथ चलती रहती। और एक चीज़ आपने नोट की होगी कि मैंने कोई पिछले 10 मिनट जो है वो मैं कैमरे के सामने बोल रहा हूँ और आपने मुझे ये चीज़ नहीं देखी होगी मेरे अंदर कि मैं कहीं पे भी
मुझे कुछ प्रॉब्लम हुई है या कोई मसला हुआ है बोलने में, तो ये है आपकी कैमरे के साथ अटैचमेंट, कैमरे के साथ दोस्त। आप कैमरे को सिर्फ मोबाइल या कैमरा ना समझें, आप कैमरे को अपना एक दोस्त समझें जिसके साथ आप हर एक चीज़ जो है वो शेयर करते हैं। मेरा ख्याल है मैं कुछ 10 से 12 मिनट जो है वो एक ही बात पे मैं बोल रहा हूँ, तो मुझे कोई भी मुश्किल नहीं पेश आई। तो ये होता है कैमरे के साथ बोलना, कैमरे के सामने बात करना, तो इस चीज़ का जो है ना वो आपके अंदर कॉन्फिडेंस जो है वो होना चाहिए, और ये वक्त के साथ साथ बन जाता है। आपने घबराना नहीं इस चीज़ को लेके, बाकी आप काम शुरू करें। अगर मेरी तरफ से किसी को भी पूरे पाकिस्तान से या मतलब पाकिस्तान से बाहर भी अगर मेरी कोई वीडियो बंदा देख रहा है, उसको कोई इन्फॉर्मेशन या कोई भी मेरी हेल्प चाहिए हो, तो बेलॉस अल्हम्दुलिल्लाह मैं हाज़िर हूँ। मेरे चैनल के अबाउट में मेरी ईमेल आईडी है, वहाँ से आप मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह मैं हर तरह की गाइडलाइन के लिए, और इवन कि मुझे किसी की अगर मेरे पहली तो बात यह है कि मेरे व्यूज़ बहुत कम आते हैं कंटेंट चेंज होने की वजह से, लेकिन फिर भी अगर मुझे बंदा ये कहता है कि भाई मेरे चैनल का लिंक लगा दें या कर दें, तो भाई मुझे उस पर भी कोई एतराज़ नहीं। मुझे सिर्फ़ और सिर्फ चाहिए आप सबकी सपोर्ट, दुआएं और आप सबकी मोहब्बत। तो अगर मैं किसी के काम आ सकता हूँ तो मुझे किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अभी आ गई है जी लाइट, और मैं यहाँ पे बैठ के ना सामने सूरज के तो धूप सेक रहा था। अभी लाइट आ गई है और नहाते हैं, जुमा है आज माशाल्लाह, तो जुमा पढ़ते हैं। इस साउंड को जो है ना आपने इग्नोर करना है। हमारा बाहर है रोड के ऊपर गाड़ियाँ, रिक्शे, ये वो सारा कुछ गुजरता है, तो इस वजह से वो ना बार बार कोई चीज़ आती है तो बैकग्राउंड पे शोर आता है। वैसे तो मैं माइक लेके आया था, लेकिन वो जो माइक हैं वो कोई इतने अच्छे नहीं निकले, वो थोड़े सस्ते थे। तो अब इंशाल्लाह कोशिश है कि एक ना बोया मिनी सुना है माइक काफ़ी अच्छा है, तो उस माइक को परचेज़ करने के लिए कोशिश की जा रही है। इंशाल्लाह वो भी जल्दी जो है वो ख़रीद लेंगे। फिर ये जो बैकग्राउंड की नॉइस है ये आपको देखने को या सुनने को नहीं मिलेगी इंशाल्लाह। मेरा ख्याल है कि वो 17-18 हज़ार रुपये का माइक आ रहा है, लेकिन ये भी कोड़ा कोट भरना पैना है। अच्छा जी, हमें ना जल्दी निकलना पड़ रहा है क्योंकि मुझे नवीद भाई की कॉल आ गई। मैंने उनको कहा हुआ था कि यार गाड़ी लेके आए, अहमद और ओरहान को लेने जाना है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ओरहान कौन है, तो भाई साहब ओरहान का तारफ़ भी आपसे करवाएंगे, लेकिन उससे पहले हम निकलें फिर बताता हूँ। अच्छा जी, बाइक निकाल ली बाहर, और ओए हेलमेट तो मैंने लिया ही नहीं, लेकिन खैर कोई नहीं, निकलते नवीद भाई ने तकलीफ देने हैं। मैंने ना पैसे निकालने थे ATM से, जुम्मा भी पढ़ना है अभी। मुंडा ना मेरे नाल हॉस्टल च हुंदा सी लाहौर। अच्छा, ये भी जट्टां दा रोसा टिब्बे हुण माशाल्लाह एडवोकेट बन गया। चलो भाई सीधे घर ही जाना है वापस। अच्छा जी, अल्हम्दुलिल्लाह अभी कोई शाम होने वाली है, ठीक है। बादल जो हैं वो दोबारा आ गए हैं और हो सकता है कि आज बारिश हो जाए। और भाग दौड़ आपने देख ली थी किस तरह थी, तो वो थी अहमद लोगों को उधर से लेके आना था और उनको लेके भी गाड़ी पे आना था। तो मैंने फिर नवीद भाई को कॉल की कि यार गाड़ी लेके आए, उनको लेने जाना है। इस तरह फिर हम निकले, रास्ते में बाइक खड़ी की, फिर उनको साथ लिया, चले गए। और कीमा था वो लेना था, ये सारी चीज़ें तो हमने देख ली। अभी भी जल्दियाँ हैं, और वो जल्दियाँ किस चीज़ की हैं, अंधेरा होने वाला है और भूख काफ़ी लगी है। तो अब हम बनाएंगे मटर कीमा। ये जी ये हमारा आ गया कीमा जो मैंने उस टाइम लिया था, और अभी इसको बनाते हैं। सबसे पहले प्याज काट लेते हैं और ये बना के फिर आपको दिखाएंगे कि मैं कीमा कैसा बनाता हूँ। प्याज साडा हो गया ब्राउन। अभी तो आए हो नानों के घर से। फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह कीमे की रंगत निकल आई है। शेफ़ बनने के पीछे भी एक वजह है, वो मैं बताऊंगा, अभी नहीं, थोड़ा सा आगे चल के। मेरा हेल्पर ये है, आ मेरा कीमा है, आ मेरा चूल्हा है,
आ मेरा मैरी। अच्छा जी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हमारा कीमा जो है वो बिल्कुल तैयार होने के करीब करीब है। अभी थोड़ी देर तक मुकम्मल जो है इसका फाइनल जो लुक है वो आपको दिखाएंगे और उसके बाद फिर इसको खाएंगे और फिर आपको इसकी रीज़न बताएंगे। वाह, ये तो कविता हो गई है। भाई साहब, आप यकीन करें कि पिछले 3 घंटे से लाइट गई है, अभी आई है। अब बंदा इनको बद्दुआएं ना दे तो क्या करे। तो मुझे पता वावडा वाले भी मेरा व्लॉग देख रहे होंगे, लेकिन अफसोस की बात है हमारे पत्तों की वालों के लिए कि शायद इनके पास अभी जो है वो कैलेंडर जून का चल रहा है, जून जुलाई का, जबकि सर्दियां हैं। सर्दियों में तो लाइट जानी बनती ही नहीं है। आज सुबह से मेरी बाइक जो है वो बाहर ही खड़ी है। अंधेरा, ये खड़ी है बाइक, मेरे सामने है शादी। भाई लग जा, ठीक हो गया। इसको लगाते हैं चाबी और इसको करते हैं अंदर। अभी देखते हैं कि हमारी जो डिश है वो कहाँ तक पहुँची है। ना अभी थोड़ा सा कच्चा है, तो जब तक ये पानी खुश्क होगा तब तक ये गल भी जाएगा और ऐसा मज़ा आने वाला है ना, मैं कहता हूँ छड़ दो। अच्छा जी, जो अल्लाह देवे हैं, चेक करो गुड़ वाले चावल। ये वो सामने जो मैं आपको दिखा रहा था ना कि शादी है, ये उनके घर से दावत आई है कि आप लोगों ने लाजमी हमारी मेहंदी में आना है। तो ये दावत देने का एक कोई ना डिफरेंट सा तरीका है कि गुड़ वाले चावल दे के गए हैं और साथ वो कह गए हैं कि जी आपको ये हमारी तरफ से दावत है। तो अभी पहले गुड़ वाले चावल एंजॉय करते हैं, उसके बाद दावत एंजॉय करेंगे। एक मिनट ये क्या कर रहे हो? ये दरवाज़ा खोलने के लिए ये लेके आया और इसके ऊपर खड़ा होके दरवाज़ा खोल रहा है। भाई साहब बंद हो गया है, ये कुछ नई इजाद है आपकी तरफ से। बस ठीक है, ये देखो बंद हो गया। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। बहुत वध चीज़ है यार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कहता हूँ मज़ा ही आ गया। जाओ पकड़ के लाओ, बाहर पड़ा, पकड़ के लाओ उधर से। हाँ चल बैठ जा, मैं लेके आता हूँ। अभी इसको चेक करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह। सुभान अल्लाह, मैं कहता हूँ मज़ा ही आ गया। मेरा मिंटू है। तो जी अब आपको बताते हैं ये मैंने क्यों बनाया। वो इसलिए बनाया कि ये हल्की सी आवाज़ सुनाई दी है, बस ये इसलिए बनाया है। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में ये सारी डिटेल जो है वो आपके साथ शेयर की जाएगी। अभी आप लोगों को हिंट मिल गया, छोटी सी आवाज़ आई होगी आपको, तो बस उस वजह से ये मैंने बनाया है। तो चले जी, यहाँ पे करते हैं व्लॉग का एंड। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कमेंट लाजमी कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और दुआओं में लाजमी याद रखिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह एक और अच्छे व्लॉग के साथ। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। बहुत सारी दुआओं के साथ अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।